यह एक बहुत ही अजीब आइसक्रीम थी। जैसे ही आदमी ने उसे खाने की कोशिश की, आइसक्रीम से अचानक बच्चे की रोने की आवाज आने लगी। पहले तो उसे लगा कि यह सिर्फ उसका वहम है, लेकिन जब वह दोबारा खाने लगा तो रोने की आवाज लगातार आने लगी। डर के मारे उसने जल्दी से एक नैपी निकाली और आइसक्रीम को चुप कराने की कोशिश की, लेकिन ज्यादा देर तक चैन नहीं मिला। रात होते ही वह फिर से रोने लगा। आदमी ने फिर से नैपी देने की कोशिश की, लेकिन अब वो उसे स्वीकार नहीं कर रहा था। उसे क्या पता था कि छोटा अब कुछ और भी करने वाला है। उसने गोद में ही पॉटी कर दी। आदमी ने फौरन अलमारी से अंडे रखने वाली ट्रे निकाली और उसमें बच्चे को सुला दिया। तभी जाकर वह शांत हो गया और सो गया। आदमी ने उसकी बहुत अच्छे से देखभाल की। कुछ ही समय में उस छोटे से बच्चे का चेहरा और आंख नाक मुंह उभरने लगे। अब आदमी ने उसे अपना बेटा मान लिया। उसने उसे चलना सिखाया। धीरे धीरे बच्चा ठीक होने लगा। फिर आदमी ने उसे गणित सिखाना शुरू किया। भले ही वह सवाल गलत करता, लेकिन आदमी का धैर्य बना रहा। उसने उसे तरह तरह के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी सिखाए। आदमी की मेहनत रंग लाई। बच्चा जल्दी ही कई हुनर सीख गया। वह 1 मिनट में ही पजल हल कर लेता। वह बहुत मेहनती और होशियार भी था। इसी वजह से उसे एक नामी स्कूल में दाखिला मिल गया।